Good morning, kids. I hope you all are doing great at home. Previously, we have discussed the different kinds of beaks of birds, and we have also discussed they are having different claws and feet. And we have also discussed that how does a bird fly. The wings of the birds help them to fly. They are having light body and that is made up of होलो बोन्स. वो किससे बनी होती है? होलो. जो उनकी बोन्स क्या होती हैं, वो क्या होती हैं? होलो बोन्स होती हैं उनकी. एंड दे आर हैविंग स्ट्रीमलाइन बॉडी, मीन्स देयर बॉडी शेप इज लाइक अ बोट. उनकी बॉडी शेप क्या है? दैट इज जस्ट लाइक अ बोट. जो क्या है, कॉर्नर से क्या है, वेरी थिन है, और सेंटर से क्या है, ब्रॉड है. दैट इज streamline body. And that shape, streamline shape, help them to cut through the air. That वो help करती है उन्हें so that they can cut through the air while they fly. And they are having strong muscles that are attached to the body of birds, and these muscles help it to move the wings up and down or forward and backward. And we have also talked about the wings movement. We have also talked about the tail. The tail helps, जो क्या करती है, tail क्या करती है, help करती है in changing the direction during the flight. जब वो fly कर रहे हैं, at that moment they can change the direction. And they are having strong muscles for flapping its wings upward and downward. वो क्या करते हैं, with the help of wings they flap it in the upward direction, that is called upstroke, and when they flap their wings in the downwards, that is called downstroke movement. But we have also talked about there are few birds which are not able to fly. They are called flightless bird, just like ostrich. So the next is feathers of birds. The bird's body is covered with small and fluffy feathers to keep it warm. जो birds की body है, that is covered with fluffy thing, that is feathers. Why their body is covered? To keep them warm. And these are called down feathers. Down feathers help the bird to keep them warm. And the long flat feathers that attach to the wings and tail. जो long flat feathers हैं, they are attached to the wings and tail. They help the bird to fly. If they are helping the bird to fly, they are called flight feathers. वो क्या, उन्हें क्या कहते हैं हम? Flight feathers कहते हैं. Feathers which are fluffy and keep their body warm, that are known as down feathers, and which help them to fly, they are known as flight feathers. Now they are asking, would you like to fly like a bird? आप birds की तरह fly करना चाहते हो? How can you fly if you are not having any kind of wings? So for that you will need wings and tail to fly, because without wings we cannot fly na. And your body will have to be covered with feathers. और आपकी body किससे cover होनी चाहिए? Feathers से cover होनी चाहिए. That's how you are able to fly. Now you can see here, these are the flight feathers. They help the bird in the flying. And these are the down feathers. These feathers help to keep them warm. जो birds की body है, they help to keep them warm. And flight feathers, they help in the flying. And these are the wings of bird. Now the next one, and this part we have already discussed, that ostrich is the largest bird, but it cannot fly. Why? Because its bones are very heavy. His wings and its wings are not able to hold the body weight. जो उसके wings हैं वो able नहीं है कि उसके body weight को वो uplift कर सके. So that's why it cannot fly, but it can run. It can run with very high speed. Next one is nesting habits. We all know birds build nest. Why do they build nest? To lay eggs. They choose the place which are safe from their enemies and bad weather. वो क्या करते हैं? ऐसा place choose करते हैं which is safe. वो क्या है? place जो है वो safe है from enemies, और weather भी वहाँ का क्या हो, ज़्यादा खराब ना हो. Birds use materials. कौन कौन से materials वो use करते हैं nest के लिए?
twigs, dry leaves, cotton, thread, wool, feathers, hair, piece of clothes, paper, pebble to build their nest. Because there are different birds, so they use different kind of things to build their nest. The eggs are laid in the nest. वो eggs क्या करते हैं, अपने eggs को कहाँ lay करते हैं? In the nest. After some time क्या करते हैं? eggs after some time क्या होता है? eggs जो है hatch हो जाते हैं and baby bird क्या हो जाता है? उसमें से बाहर आ जाता है. After some time the eggs hatch and baby birds come out. When the baby birds are big enough, जब वो क्या होता है, बेबी जो होता है काफ़ी बड़ा हो जाता है and they know how to fly, they fly away. Most parent birds also leave the nest. बहुत सारे पेरेंट्स क्या होते हैं, वो भी लीव कर देते हैं नेस्ट को. दे बिल्ड न्यू नेस्ट. वो क्या करते हैं, वो लीव करके चले जाते हैं. ऑब्वियसली दे डोंट रिमेंबर कि कहाँ उन्होंने नेस्ट बिल्ड किया था. सो दे बिल्ड न्यू नेस्ट व्हेन दे हैव टू ले एग्स अगेन. जब उन्हें दोबारा एग्स ले करने होते हैं, दे बिल्ड अ न्यू नेस्ट. सो द फर्स्ट वन इज ईगल. Birds like the eagle and the vulture, they make nest. How they make nest? They make nest by gathering few sticks. वो क्या करते हैं, few sticks को gather करते हैं. That's how they build nest and simply put them together in the shape of shallow cup. वो क्या करते हैं, एक शैलो कप, मतलब शैलो कप मीन्स काफ़ी ज़्यादा डीप नहीं होता, सिंपल एक कप की शेप में वो क्या बना देते हैं, अपना नेस्ट बना लेते हैं. और वो कैसे बनाते हैं, सिंपली जस्ट बाय पुटिंग द स्टिक्स जो है वो पुट करते रहते हैं और अपना जो है वो नेस्ट जो है वो क्रिएट करते हैं. नाउ द नेक्स्ट बर्ड इज वुडपेकर. वुडपेकर क्या करता है, वी ऑल नो वुडपेकर पैक्स ऑन द ट्री ना, पैक्स अ ट्री. वो क्या करता है, यू कैन सी हेयर ऑल्सो, एक ट्री है, ट्री की ट्रंक है, उसमें वो क्या करता है, अपनी बीक से जो है वो एक होल क्रिएट करता है और उस होल में वो अपना नेस्ट बनाता है. उस होल को कोजी बनाने के लिए what it will do, it lines the hole with chips of wood. वो थोड़े से जो चिप्स वुड है जो थोड़ी सी, वो उसमें जो है वो फिल कर देगा so that it nest become cozy. नेक्स्ट वन इज टेलर बर्ड. एज द नेम सजेस्ट, टेलर क्या करता है, जो हमारे जो सूट्स हैं या फिर अदर थिंग्स है वो उन्हें क्या करता है, स्टिच करता है ना. इन द सेम वे टेलर बर्ड यूज इट्स बीक्स. वो अपनी बीक्स को यूज करता है लाइक अ निडल की तरह यूज करता है. टू स्यू लीव्स को स्टिच करने के लिए विद मटेरियल लाइक थ्रेड एंड वूल. वो क्या करता है, नीडल जस्ट लाइक निडल, वो अपनी बीक यूज करता है टू स्यू द लीव्स को स्टिच करने के लिए. मटेरियल कौन सा यूज करता है, थ्रेड एंड वुड. दैट इज वाई इट इज कॉल्ड अ टेलर बर्ड. टेलर बर्ड क्यों कहते हैं, बिकॉज इट स्यू द लीव्स विद इट्स बीक्स जस्ट लाइक अ निडल. The nest is made cozy with cotton, wool and hair on dry grass. जो वो अपना नेस्ट है वो कोजी कैसे बनाता है, विद कॉटन, वूल, हेयर और ड्राई ग्रास के साथ. नेक्स्ट वन इज द वीवर बर्ड. The weaver bird makes a beautiful and strong nest with twigs and grass. You can see here जो weaver bird है वो क्या करता है, अपना nest beautiful कैसे बनाता है, with twigs use करके and with the help of grass. It weaves the grass in and out rapidly. वो क्या करता है, weave करता है grass को in and out rapidly, अंदर और बाहर की साइड. The nest hangs from the branch of a tree. वो क्या करते हैं, जो उसका नेस्ट है, यू कैन सी हियर, वो क्या है, लटका हुआ है ना, ब्रांच जो है ट्री की जो ब्रांच है उससे उसका नेस्ट क्या हुआ है, लटका हुआ है, हैंग हुआ है. द बर्ड एंटर इट्स होम थ्रू अ टनल लाइक ओपनिंग एट द बॉटम ऑफ द नेस्ट. नाउ यू कैन सी हेयर, यहाँ पे क्या है, एक टनल लाइक ओपनिंग है बिल्कुल एंड में. फ्रॉम हेयर इट एंटर्स इनटू इट्स नेस्ट और इनटू इट्स होम. द नेक्स्ट इज द पेंगुइन क्या करते हैं, दे कलेक्ट अ फ्यू पेबल्स एंड स्टोन्स. वो क्या करते हैं, कलेक्ट करते हैं, क्या कलेक्ट करते हैं, फ्यू पेबल्स एंड स्टोन्स टू मेक अ नेस्ट ऑन द ग्राउंड. दे मेक देयर नेस्ट ऑन द ग्राउंड, फॉर दैट दे कलेक्ट फ्यू पेबल्स एंड स्टोन्स. So in this we have talked about how the different birds make their nest. The eagle use few sticks to make its nest. They simply put these sticks together in the shape of shallow cup. Shallow cup means जो क्या है वो ज़्यादा deep नहीं है, normally क्या है, simple इस shape में. Next we have talked about the woodpecker. Woodpecker क्या करता है, वो एक
ट्री की जो ट्रंक है उसमें क्या करता है, होल करता है और अपने होम को, नेस्ट को कोजी बनाने के लिए वो क्या करता है, थोड़े से वुड के जो चिप्स हैं इट फिल विद दैट। नेक्स्ट टेलर बर्ड्स, वी हैव टॉक्ड अबाउट। टेलर क्या करता है, हमारे क्लोथ स्टिच करता है। इन द सेम वे टेलर बर्ड क्या करता है, वो क्या करता है, लीव स्टिच करता है विद इट्स बीक, और जो है इसको कंफर्टी बनाने के लिए अपने नेस्ट को वो क्या करता है, उसे फिल करता है कॉटन से, वूल से, हेयर से और या फिर ड्राई ग्रास से। वीवर बर्ड क्या करता है, वीवर बर्ड क्या करता है, ग्रास को वीव करता है इन एंड आउट रैपिडेटली, और उससे क्या करता है, वो उसका जो नेस्ट है वो किससे हैंग होता है, ट्री की जो ब्रांच है उससे हैंग होता है विद द, और जो बर्ड है वो कैसे एंटर करता है, फ्रॉम इट्स होम थ्रू अ टनल। टनल कहाँ पे प्रेजेंट होती है, बिल्कुल बॉटम ऑफ द नेस्ट पे जो है वो टनल प्रेजेंट होती है। वहाँ से वो क्या करता है, अपने होम में या फिर अपने जो नेस्ट में है वो एंटर करता है। सो द नेक्स्ट इज वी हैव टॉक्ड अबाउट पेंगुइन। पेंगुइन अपना नेस्ट कहाँ बनाता है, ग्राउंड में बनाता है विद द हेल्प ऑफ फ्यू पेबल्स एंड स्टोन्स। नेक्स्ट इज केयरिंग फॉर द, जस्ट लाइक आ मदर, जो बर्ड्स मदर हैं वो भी क्या करती हैं, अपने यंग वंस की क्या करती हैं, केयर करती हैं। आफ्टर द मदर बर्ड ले हर एग्स, क्या, जब जो है मदर जो है वो मदर बर्ड जो है वो ले कर देती है एग्स को, शी सिट्स ऑन दैम, वो क्या करती है, सिट करती है, सो दैट टू कीप दैम वार्म, क्या करने के लिए, उन्हें वार्म रखने के लिए। एंड फादर बर्ड क्या करता है, प्रोटेक्ट करता है फ्रॉम द यंग वंस फ्रॉम देयर एनिमीज, उनके अपने एनिमीज से। व्हेन द बेबीज कम आउट दे आर वीक एंड फेदरलेस, जब एग्स जो है हैच होते हैं एंड बेबी बर्ड जो है वो बाहर आता है, वो क्या होते हैं, काफ़ी वीक होते हैं। दे आर नॉट हैविंग एनी काइंड ऑफ फीदर्स, दे आर फीदरलेस। देयर आइज आर क्लोज, उनकी आइज भी क्या होती हैं, क्लोज होती हैं। द पेरेंट फीड देम एंड कीप देम वार्म, पेरेंट क्या करते हैं, उन्हें फीड करते हैं और उन्हें दे कीप देम वार्म। दे प्रोटेक्ट देम फ्रॉम देयर एनिमीज एंड बैड वेदर। वी ग्रो वेरी फास्ट, जो बेबीज हैं वो क्या करते हैं, वेरी फास्ट जो है वो ग्रो करते हैं। द पेरेंट्स लुक आफ्टर द बेबीज टिल देयर फीदर्स ग्रो एंड दे लर्न टू फ्लाई एंड दे लुक फॉर फूड ऑन देयर ओन। जो पेरेंट्स हैं वो क्या करते हैं, वो अपने बेबीज़ की केयर करते हैं, कब तक, जब तक उनके जो है वो फीदर्स जो हैं वो ग्रो नहीं करते। एंड दे लर्न हाउ टू फ्लाई, जब तक वो उन्हें फ्लाई करना नहीं आ जाता, एंड जब तक वो अपना फूड खुद सर्च नहीं करते। द पेरेंट्स लुक आफ्टर द बेबीज टिल फीदर्स ग्रो, जब उनके फीदर्स ग्रो करते हैं, एंड दे लर्न टू फ्लाई एंड लुक फॉर देयर फूड ऑन देयर ओन। नाउ you know a lot about birds. We all know if you see a nest with the eggs in it, do not disturb them. Yes, we don't have to disturb, actually we shouldn't disturb the baby bird or the nest in which they are having eggs, and in fact we should watch it from the distance, and we should always watch birds quietly हमें उन्हें वॉच करना चाहिए, एंड फ्रॉम अ डिस्टेंस एज नॉट टू डिस्टर्ब देम, और हमें उन्हें क्या करना चाहिए, थोड़े डिस्टेंस से उन्हें वॉच करना चाहिए। इन द केस अगर हम उन्हें पास जाके देखेंगे तो वो क्या हो जाएंगे, डर जाएंगे, और उनके एग्स जो हैं दे विल फॉल डाउन फ्रॉम द नेस्ट, और वो क्या हो जाएंगे, ब्रेक हो जाएंगे। दैट्स वाई शुड always watch them quietly and from the distance, so that they are not disturbed with they are not disturbed because of any human activity. This was all about our chapter number 5. What you have to do, you have to read the whole chapter from here, from the starting you have to read the chapter up to here, and what you have to do, you have to read these also words to know, and quick recap also. And after that what you have to do, you have to try part A, part B and part C in your books, and in the next video we will discuss this book work and part D also. ठीक है, so till then take care and read this chapter carefully.